this huge program under the Make in India initiative gives me a sense of achievement, a sense of purpose, a sense of pride. Having the chance of being part of an aircraft being built from scratch is a once-in-a-lifetime opportunity. This is a very special program to me because this is first time making India full aircraft program industrialization and dream come true. Airbus has multiple final assembly lines and production plants throughout the world. But the case of the C-25 for India is the first time ever that we are deploying the full production system into a different country. Start from a raw material acquisition, detailed parts manufacturing, sub-assemblies and main constituent assemblies manufacturing, up to the final assembly line and delivery. This is the first time that the Airbus is embarking in such a journey. We are establishing Airbus as the aerospace partner of choice for India. At the same time, we are delivering essential capability to the Indian Air Force. And we are doing all of this through a true Make in India program. In this, we have a total of 56 aircrafts being delivered to Indian Air Force. 16 from flyaway condition and 40 which are to be manufactured in India. And this is the first time in the history that Indian Air Force has given an order to a private sector to give them aircrafts. This aircraft is being used within the Indian Air Force as a troop transport aircraft and goods transport aircraft for military and civilian purpose. Being in front of the Indian Air Force is an honor for sure for me, and I'm really proud to feel that I'm contributing to develop the industry in India. So this program is very special to me because first of all, this will boost our country's economy and improve the global stand that we have. So I'm not just contributing towards this program, I'm also contributing towards this nation, which is a moment of pride for me. As an Indian, an aerospace engineer, and an Airbus employee, it is truly a privilege to come to work every day for this Make in India program. Diversity is always positive when you put together two cultures, and these ones there, in some aspects, are quite different. You can only get something better. So this is really making everybody, not just only better professionals, but also better people. Even though we have a different cultures and different backgrounds coming from different countries, and we are working for the same goal and getting the same success at the end of the day, which is we have very different perspectives, different skills, so which is enhancing the innovation from our side, enhancing agility and the way of working while collaborating is great. I mean, there are many people who work in this industry, but I'm first pilot team in India, so I feel very special. So being first team is important and people will follow you. It's not only the biggest border of C-25s, it's not only that we are doing something that we've never done before in India, but really the team that makes me proud is the team, the people that work in this program. You cannot imagine how much we are getting the best, and I'm really proud to be part of this family. This is an incredibly amazing journey for both teams, which is allowing us to learn the best from each other. Together, we can do more. जय हिंद एंड वेलकम टू डिफेंस एग्जाम मास्टर. वेलकम टू द डिफेंस अपडेट सीरीज. मेरा नाम है शिवम सारस्वत और मैं हूं डिफेंस एग्जाम मास्टर. आज मैं आपसे बात करने वाला हूं एक नए और एक अद्भुत से गुड न्यूज की जो कि अभी हुआ है रिसेंटली हमारे देश के अंदर. मेक इन इंडिया को सपोर्ट करते हुए एयरबस डिफेंस इन स्पेस एंड टाटा एडवांस सिस्टम्स लिमिटेड TASL के नाम से हम जानते हैं. एयरबस टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड ने वडोदरा के अंदर जो है C-295 की मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी का उद्घाटन कर दिया है. ये आपके लिए क्यों जानना जरूरी है, यूपीएससी एस्पिरेंट के लिए क्यों जानना जरूरी है, डिफेंस एस्पिरेंट्स के लिए भी जानना जरूरी है और सब किसी के लिए जानना जरूरी है, एज अ भारतीय आपको जानना जरूरी है. उन सब चीज़ों के बारे में बात करूंगा, क्या क्या मेजर की हाईलाइट्स हैं उनके बारे में बात करूंगा. आपको यहां पे दिख रहा होगा न्यूज क्रेडिट गोज टू द रेस्पेक्टिव ओनर्स. ओके, पहली वीडियो का क्रेडिट जाता है एयरबस डिफेंस एंड स्पेस को. मैं आपको एक लेमन लैंग्वेज में इजी मैनर में समझाऊंगा कि क्या है ये C-295 एयरक्राफ्ट और क्यों हमारे लिए जरूरी है. ठीक है, मोदी जी ने इसको हमारे पीएम साहब ने इनॉग्रेट किया, आपको यहां पे दिख रहा होगा. ये एक स्पेन के जो पीएम साहब थे वो आए थे
ठीक है ना, स्पेनिश पीएम पेड्रो सेंसेस एंड इंडियन पीएम नरेंद्र मोदी एट बड़ोदरा प्लांट ऑन मंडे, ये 28 अक्टूबर को ये हुआ है। भारतीय वायुसेना का एक ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट के रूप में C295 को इंडक्ट कराया जा रहा है। टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड TASL विल मैन्युफैक्चर द C295 एयरक्राफ्ट फॉर द इंडियन एयरफोर्स। ओके, स्पेनिश पीएम पेड्रो सेंसेस जो थे वो गुजरात आए, दो लीडर्स ने फाउंडेशन स्टोन फाइनल असेंबली लाइन का प्लांट का जो अक्टूबर 2022 में बना है वो डाला, एंड देन फर्स्ट प्राइवेट सेक्टर फाइनल असेंबली लाइन फॉर अ मिलिट्री एयरक्राफ्ट इन इंडिया हैज बीन नाउ एस्टैब्लिश्ड। इट इज अ मेजर बूस्ट टू मेक इन इंडिया, जो कि भारत सरकार का एक बहुत अच्छा प्रयास है डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देने के लिए या फिर जॉब क्रिएशन में। ठीक है, एक मैकेनिकल इंजीनियर होने के नाते मुझे बहुत ये प्राउड फील होता है कि अब हमारे देश में जहाज भी बन रहे हैं। अभी तक हम टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के माध्यम से HAL के साथ मिलकर बनाते थे, अभी कोई प्राइवेट प्लेयर मार्केट में उतरा है जिसने इतने कम समय में, 2 साल पहले इसी फैक्ट्री का उद्घाटन हुआ था कि यहाँ पे बनेगा, 2 साल में इन्होंने फाइनल असेंबली लाइन रेडी कर दी और 2-3 साल के बाद ही इनका 2026-27 तक का प्लान है कि यहाँ से पहला एयरक्राफ्ट ये लोग डिलीवर कर दें और 2030 तक सारे 40 एयरक्राफ्ट ये डिलीवर कर दें। अब C295 के बारे में थोड़ी सी मैं जानकारी देता हूँ, तो शुरू से लेकर आखिरी तक इस वीडियो को देखना। शुरू के जो वीडियो विजुअल्स थे वो आपको ऑफिशियल एयरबस डिफेंस के मैंने चैनल से दिखाए। C295 को ओरिजिनली प्रोड्यूस किया गया था स्पेनिश एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरर नेम कंस्ट्रक्शन एरोनॉटिकास ऐसे। ये कंपनी अभी पार्ट है एयरबस का। अगर आप फ्रीक्वेंट फ्लायर हो आपने देखा होगा A320 एयरक्राफ्ट। अगर मैं यहाँ पे गूगल सर्च करता हूँ, जो भी सबसे बड़ी मात्रा में जो एयरक्राफ्ट यूज किया जाता है A320 एयरक्राफ्ट है, दिस इज द A320। ठीक है, ये एक A320 एयरक्राफ्ट है, ये इस तरीके से कुछ दिखाई देता है। अभी करंटली एविएशन के अंदर आपको ये वाला एयरक्राफ्ट सबसे ज्यादा मात्रा में यूज होता हुआ दिखेगा। तो इसकी जो पेरेंट कंपनी है वो है एयरबस, एयरबस ही बनाती है। इट इज यूरोपियन कंसोर्टियम, इट इज यूरोपियन कंपनी, यूरोपियन कंसोर्टियम ऑफ वेरियस अलग अलग वो मिलके बनाते हैं एयरबस को। ये A320 है जो मेजरली वर्ल्ड स्केल पे बहुत ज्यादा मात्रा में एयरक्राफ्ट यूज, इंडिगो के पास ये फ्लीट है, एयर इंडिया के पास है, ठीक है, स्पाइस जेट के पास ये है, विस्तारा के पास भी A320 है। मेजरली ऑल इंडियन कैरियर्स आर फ्लाइंग A320 दैट इज बीइंग मेड बाय एयरबस। सेम कंपनी का जो मिलिट्री टैक्टिकल एयरक्राफ्ट जो C295 हम लेके आए हैं, आज हम उसके बारे में बात कर रहे हैं। और ये एयरबस का जो स्पेन वाला प्लांट है, तभी स्पेनिश पीएम को बुलाया गया, वहां पे बनता है। हमारे पास अभी 6 आपको याद होगा मैंने कुछ समय पहले अपने यूट्यूब पे, अगर मैं डिफेंस एग्जाम मास्टर के यूट्यूब चैनल पे जाऊं तो मैंने कुछ समय पहले अपनी कम्युनिटी पोस्ट पे डाला था कि 6th एयरक्राफ्ट जो है डिलीवर, फर्स्ट मेड इन इंडिया, मैंने यहाँ पे डाला है कि फर्स्ट फ्यूसलाज ऑफ C295 एयरक्राफ्ट फॉर द इंडियन एयरफोर्स, द एयरक्राफ्ट विल बी असेंबल्ड एट ये फ्यूसलाज इसका रेडी है, फ्यूसलाइज होता है, फ्यूसलाइज इसका रेडी है। फ्यूसलाइज क्या होता है, जहाज की जो बॉडी होती है, आप देखो कि आगे की 3 हिस्सों में होता है, कॉकपिट वाला हिस्सा, बीच का हिस्सा, एक लास्ट वाला हिस्सा। तो ये फ्यूसलाज रेडी है, ये इंडियन एयरफोर्स को मिलेगा, ये फ्यूसलाज इन्होंने बना दिया है, ये असेंबल किया जाएगा वडोदरा में, फर्स्ट प्राइवेट सेक्टर फाइनल असेंबली लाइन जो मिलिट्री एयरक्राफ्ट के लिए इंडिया में बनी है। DXM न्यूज करके आप यूट्यूब की कम्युनिटी पोस्ट को फॉलो करते रहे, सारी अपडेट्स मैं यहाँ पे डालता हूँ, ठीक है, तो ये आ जाएगा। इसके अलावा मैं और भी अपडेट्स डालता हूँ इंडियन एयरफोर्स से रिलेटेड, ये मैंने यहाँ पे भी डाला था, एयरफोर्स हैज डिलीवर्ड 6 C295 एयरक्राफ्ट टू द इंडियन एयरफोर्स। अभी तक 6 एयरक्राफ्ट डिलीवर हो गए, 56 एयरक्राफ्ट की डील है, तो 10 और आएंगे स्पेन से, उसके बाद 40 बनेंगे भारत में। आगे चलते हैं उसी न्यूज पे। इंडस्ट्रियल पार्टनरशिप है दो कंपनीज के बीच में, 16 एयरक्राफ्ट जो है, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो, ये जो 16 एयरक्राफ्ट है ये आपके कैसे आएंगे, द 16 एयरक्राफ्ट विल कम इन फ्लाई अवे कंडीशन सितंबर 2023 से लेकर अगस्त 2025 के बीच में, अगस्त 2025 तक ये सारे के सारे 16 एयरक्राफ्ट आ जाएंगे, उनकी मैन्युफैक्चरिंग चल रही है स्पेन में, जो बचे हुए 40 हैं वो वडोदरा में बनाए जाएंगे, जिसपे ऑलरेडी उद्घाटन हो चुका है। ठीक है, ये फर्स्ट मेड इन एयरक्राफ्ट, मेड इन इंडिया एयरक्राफ्ट, क्योंकि फ्यूसलाज तो बना दिया, सितंबर 2026 में हमारे पास आ जाएगा, यानी कि सितंबर 2025-26 तक हमारे पास फर्स्ट मेड इन इंडिया C295 एयरक्राफ्ट होगा। ठीक है जी, और रिमेनिंग 39 विल बी प्रोड्यूस्ड बाई अगस्त 2031 तक हमारे पास 56 के 56 एयरक्राफ्ट आ जाएंगे। अब ये जो HS-748 एवरो वाली फ्लीट है ना, वो बहुत पुरानी हो चुकी है, तो एवरो का रिप्लेसमेंट है C295। जो बच्चे एविएशन एंथुजियास्ट हैं उनको पता होगा HS-748 एवरो उसका रिप्लेस कर रहा है ये C295 एयरक्राफ्ट। ठीक है, एवरो के बारे में मैं अगर आपको दिखाऊं,
तो मैं आपको एवरो के बारे में बताना चाहता हूँ। IAF का जो एवरो है ये किसको रिप्लेस कर रहा है, आप ये देखो IAF की एवरो जो फ्लीट है ना, ये जो एवरो की फ्लीट है, मैं इसका डायग्राम ही आपको दिखा देता हूँ। ये जो एवरो एयरक्राफ्ट है ना एयरफोर्स का, ये हो गया भाई बहुत पुराना, ठीक है, ये हो चुका है बहुत ज्यादा पुराना एवरो 748। ये हॉकर चिडली का HS-748 एयरक्राफ्ट है, ट्विन इंजन टर्बोप्रॉप मिलिट्री ट्रांसपोर्ट है। ये इस तरीके से कुछ दिखता है। अब ये एयरक्राफ्ट बहुत ज्यादा पुराना हो गया, अब उसको फेज आउट करने का वक्त आ चुका है, तो उसी का रिप्लेसमेंट है आपका C-295, ठीक है, उसका रिप्लेसमेंट आपका क्या है C-295 है। तो अगर मैं आपको इसके बारे में और बताऊं तो एयरबस क्या करेगी इसके बाद, इस एयरक्राफ्ट को यहाँ पे बनाएगी और सिविल ऑपरेटर्स को भी भेज सकते हैं, क्योंकि अगर कहीं पे भी मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगता है किसी भी एयरक्राफ्ट को बनाने का, किसी भी मशीनरी को, गाड़ी वगैरह को बनाने का, तो वो बना सकते हैं, दे हैव डेवलप्ड द कैपेबिलिटी ऑलरेडी। तो फौज का जैसे एयरफोर्स का डिलीवरी खत्म होगा तो वर्ल्ड लेवल पे भी ये लोग बना के बेचेंगे फिर, ठीक है ना, सिविल ऑपरेटर करेंगे, सिविल ऑपरेटर्स के लिए बनाएंगे, एक्सपोर्ट के लिए बनाएंगे यहाँ से। तो ये सारी चीजें भी यहाँ पे होने वाली है। इस एयरक्राफ्ट के अंदर 5 से 10 टन की कैपेसिटी है और मैक्सिमम स्पीड इसकी है 480 किलोमीटर प्रति घंटा, 480 किलोमीटर इसकी मैक्सिमम स्पीड है। 5 से 10 C-295 MW है ये, 5 से 10 टन की कैपेसिटी है। एक रैंप डोर है इसका, रियर रैंप डोर है, क्विक पैरा ड्रॉपिंग ऑफ ट्यूब्स एंड कार्गो कर सकता है, शॉर्ट टेक ऑफ एंड लैंडिंग कर सकता है, ज्यादा जगह रनवे के लिए चाहिए नहीं, सेमी प्रिपेयर सर्फेस यानी उबड़ खाबड़ रनवे से भी उड़ान भर जाएगा। इसके अंदर अगर मैं बात करूं कैबिन डायमेंशन 12.7 मीटर, 41 फीट और 8 इंच का है। कंपनी ने बोला है कि ये लॉन्गेस्ट अनऑब्स्ट्रक्टेड कैबिन है अपनी क्लास की और 71 सीट्स ये अकोमोडेट कर सकता है। कितनी सीटें, 71 सीट्स। ये ज्यादा कार्गो ले जा सकता है अपने कंपटीटर्स के मुकाबले थ्रू अ डायरेक्ट रियर रैंप। हमारे डिफेंस मिनिस्टर साहब जो है राजनाथ सिंह साहब, उन्होंने अपनी ट्विटर पोस्ट में पिछले साल बताया था कि ये हमारी कैपेबिलिटीज को बढ़ाएगा। और IAF के पास अभी AN-32 है सोवियत ओरिजिन का, जो कि ओवरहॉलिंग पे चल रहा है, जो बहुत कम मात्रा में ले जा सकता है ना, क्योंकि वो 1980s में आया था। तो C-295 AN-32 और HS-748 की फ्लीट को एक सपोर्ट देने का काम करेगा, ठीक है ना। ऑल 56 एयरक्राफ्ट को इंडिजिनस इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सूट लगाए जाएंगे उसके अंदर, जो कि भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड और भारत डायनेमिक्स लिमिटेड बनाएगा। और यहां पे क्या होगा, जो इंडिजिनस कंटेंट होगा उसमें ज्यादा से ज्यादा होगा। 96% ऑफ द वर्क जो एयरबस स्पेन में करता है वो अपनी बड़ोदरा की मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी में एयरबस करेगा, ठीक है। तो इस एयरक्राफ्ट के बारे में हमने ये जाना। अब कौन कौन से टेरेन में, कौन कौन से कंट्रीज के पास है, हम देखते हैं कि ब्राजील में है ये, ब्राजीलियन जंगल, कोलंबियन माउंटेन, साउथ अमेरिका, अल्जीरिया, जॉर्डन, मिडिल ईस्ट, पोलैंड, फिनलैंड, यूरोप में ये ऑपरेट करते हैं, चार्ड, इराक और अफगानिस्तान में भी एयरक्राफ्ट ऑपरेट कर चुका है। तो इसका जो है वर्सेटिलिटी बहुत ज्यादा है, तो एयरक्राफ्ट इसलिए जरूरी हो जाता है। पेपर के दृष्टिकोण से जानना जरूरी है, जब आप मेरी मंथली मैगजीन डाउनलोड करोगे, जब मेरा मंथली आता है जो करंट अफेयर का डाइजेस्ट, उसको जरूर देखना। अभी डिफेंस सीरीज हमारी जारी रहेगी, इसको पूरा वीडियो को आखिरी तक देखना है। रोल क्या कर सकता है परफॉर्म, ये एक बेसिकली टैक्टिकल ट्रांसपोर्ट कार्गो प्लेन है, जो कि ट्रूप्स को भी ले जा सकता है, लॉजिस्टिकल सपोर्ट भी आपको दे सकता है ना, और ये फॉरवर्ड ऑपरेटिंग एयरफील्ड ऑफ द कंट्री से ऑपरेट करेगा। ये छोटे उबड़ खाबड़ रनवे से भी उड़ान भरने में और लैंडिंग करने में सक्षम है ये एयरक्राफ्ट, ठीक है। 2200 फीट का रनवे चाहिए एंड कैन फ्लाई एट लो लेवल ऑपरेशन फॉर टेक्टिकल मिशन, 110 नॉट की स्पीड से भी उड़ सकता है। कैजुअल्टी और मेडिकल इवैक्यूएशन के लिए भी यूज हो सकता है। इसके साथ साथ डिजास्टर रेस्पॉन्स एंड मैरीटाइम पेट्रोल ड्यूटीज भी है, यानी वर्सेटाइल एयरक्राफ्ट है, बहुत सारे रोल्स में अपना पार्ट प्ले करता है। अगर मैं बात करूं, यहां पे एक आपको इन्फोग्राफिक दिख रहा होगा, C-295 का एक इन्फोग्राफिक आपको दिख रहा है, इसके बारे में मैं थोड़ा सा यहाँ पे बात करता हूँ। ओके, आप यहाँ पे ये देखो, यहाँ पे क्या आपको दिख रहा है, ये जो आपको यहाँ पे C-295 दिख रहा है, तो कितने एयरक्राफ्ट है, देर आर 56 एयरक्राफ्ट। यहाँ पे 56 को कैसे ब्रेकअप हो रहा है, 16 बनेंगे स्पेन में, 16 बनेंगे आपके स्पेन में और 40 बनेंगे आपके इंडिया में। दिस इज द एयरक्राफ्ट, ठीक है। फर्स्ट 16 असेंबल्ड इन सेवाइल स्पेन, रिमेनिंग 40 इंडिया में, जो वडोदरा वाली फैक्ट्री है हमारी उसके अंदर ये बन रहे हैं। इंडस्ट्रियल फुटप्रिंट आ जाएगा, यहाँ पे क्या होगा, जो फाइनल असेंबली लाइन है ना इंडिया के अंदर, उसकी कैपेसिटी है 12 जहाज बनाने की पर साल, यानी कि हर महीने में लगभग एक, हर महीने में लगभग वो लोग कितना जहाज बना सकते हैं, वन एयरक्राफ्ट वन पर ईयर, ठीक है। ऑपरेटेड बाई टाटा एट द सेम स्टैंडर्ड एज एयरबस फाइनल असेंबली लाइन इन स्पेन, सेम लेवल पे सेम स्टैंडर्ड पे वो लोग जहाज बनाना चालू करेंगे। इससे क्या होगा,
एक तो ये मेक इन इंडिया को सपोर्ट करेगा पूरी तरीके से, ये एयरबस और टाटा के बीच में जॉइंट कॉपरेशन है, ठीक है, वर्सेटाइल एंड एफिशिएंट एयरक्राफ्ट ये है, मल्टी रोल एयरक्राफ्ट है ना, शॉर्ट और अनपेव्ड रनवेज से उड़ान भर सकता है, इंडियन टेक्नोलॉजी यूज होगी इसमें, इंडिजिनस सेल्फ प्रोटेक्शन सिस्टम्स होंगे जो मैंने बताया, सूट्स जो यूज होंगे BEL एंड BDL के द्वारा बनाए गए, ट्रांसपोर्ट कैपेसिटी 71 ट्रूप्स ले जा सकता है, 50 पैरा ट्रूपर ले जा सकता है, 5 स्टैंडर्ड पैलेट्स ले जा सकता है और 24 हेल्थ केयर की यूनिट्स को ही ले जा सकता है, इतना कैपेबल जहाज ये माना जाता है। अब जब ये जहाज आया, जब इसकी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी इंडिया में वडोदरा में आई, तो भाई जॉब भी आई, ठीक है, तो इंडिया का जो एरोस्पेस सेक्टर है वो बूम करेगा। अपार्ट फ्रॉम दैट ये 15,000 हाईली स्किल्ड जॉब्स क्रिएट करेगा और 10,000 इनडायरेक्ट जॉब्स क्रिएट करेगा आने वाले 10 साल के अंदर। तो इस एयरक्राफ्ट के आने से, इस मैन्युफैक्चरिंग असेंबली लाइन के, फाइनल असेंबली लाइन के बनने से ये सारी चीजें हुई हैं देश के अंदर। तो दिस इज अ प्राइड मोमेंट फॉर ऑल ऑफ अस। ऑल्सो जो इंडियन एयरफोर्स का जो गैप है ना, जो एयरक्राफ्ट को लेके इंडियन एयरफोर्स का जो गैप है वो आपको ये भी पूरा करेगा। अच्छा, इस पर्टिकुलर एयरक्राफ्ट से रिलेटेड एक डेडिकेटेड पूरा PDF, कंपाइल्ड कंसोलिडेटेड PDF इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, जैसा कि मैं हर वीडियो के नीचे डालता हूँ, पूरा का पूरा PPT, जो भी चीजें मैंने बताई एयरक्राफ्ट के बारे में, सारी नॉलेज क्यों इंडियन एयरफोर्स के लिए जरूरी है, एग्जाम में किस तरीके के क्वेश्चन इस एयरक्राफ्ट से रिलेटेड पूछे जा सकते हैं, आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हमारा ऐप का लिंक डाउनलोड कर लेना, ऐप डाउनलोड कर लेना, डेली करंट अफेयर आते हैं स्टडी दोस्त पे, वो भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कोई भी डिफेंस एग्जाम में आपको दुख तकलीफ है, SSB इंटरव्यू नहीं निकल रहा, आप मेरा कोई भी बैच ज्वाइन कर सकते हैं, यू जस्ट नीड टू विजिट माई वेबसाइट, दैट इज www.studydost.com। दोस्तों ये हमारी वेबसाइट है, यहाँ पे हमारे मल्टीपल कोर्सेज एंड बैचेज आ रहे हैं, आप इसको देख के यहाँ पे से ही इनरोल कर सकते हैं, रेफरल कोड मेरे से मांग लेना, ठीक है। तो ये कुछ था हमारा किसके बारे में, C295 के बारे में। आप सभी को मेरी तरफ से जय हिंद, मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखो, टेक केयर।